हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मोहसिन खान सोनल मिनी व्लॉग। आज का वीडियो ओरिजिनल वॉइस के साथ होने वाला है। तैयार हो चुके हैं हम अपने स्कूल जाने के लिए, जहाँ पर आज हमारी ड्यूटी है बोर्ड एग्ज़ाम में। ओह सॉरी, कई बार ऐसा होता है कि चश्मा आप लगाए हुए होते हैं और चश्मा ढूंढते रहते हैं। तो ऐसे ही मेरे साथ अभी हुआ कि मैं चश्मा अपना लगाए हुए था और काला चश्मा उसी के ऊपर लगाने लगा। यहाँ बहुत ही सही रास्ता होती है जहाँ से अपनी कार निकालना होती है। बता तू, हमारे फैन बिग फैन। उधर तो दिखा दो। हाँ लो, काम कर रहे हैं, एडवर्टाइज कर रहे और का प्रमोशन करोगा? दुकान का नाम बताओ। अंसारी मोबाइल। हैं। सारी अरे वो तो हो गए चच्चा की है, चच्चा की है वाली अंसारी मोबाइल। अरे तुम कादरी स्टील वर्क्स, कादरी स्टील वर्क्स के ओनर शादिक भाई, प्रोपराइटर। शादिक को अगर छेड़ा तो शादिक नहीं छोड़ेगा। दोनों जगह मजा आ बन गया भाई। अलग अलग फोटो मंगा ली उनकी। चलो देख रहे